तोताराम हमारे पास आया, उसने कहा तो महाराज जी हमारा बेटा मर गया है। हमने ऊपर से नीचे तक उसे देखा, हमने कहा भाई हमसे क्या मतलब, हमें क्यों बता रहा है, हमें बताने की क्या जरूरत है, ये बड़े दुखी है। हमने कहा तू महादुखी होगा, तेरे महादुख तो संस्कारों को हटा ही नहीं सकता। अगर से दुख से महादुख से हटना चाहता है, एक साथ मरने तक तो पाएगा ही नहीं, आई नहीं करता। मिथ्या नष्ट दुनिया फटे पड़े, महल बनाने से भगवान बन जाता। क्या है राजा पीछे बाबा ने घर का राजा किसी से आकर रेडिंग हो गई, धनी जंगल तैयारियों से चोर भाग रही, पुलिस पीछा कर रही है, एक शस्त्र को रोक अन्य आप बताओ। भीड़ लगाने में हमें देर नहीं लगती है, हमें तो पीछे स्टेप रहता है थोड़ी तरह। पावर लेके आए हैं, पावर लेके बैठे, पावर पे चलते हैं, किसी पर को ना पहले राज नहीं मेरी बार कहा जा रहा है। पुलिस वालों तो चोर तो वहां पे आ रहे, उन्हें लगा मार गाड़ी में फेंक रही है। पुलिस वाले आते हैं गाड़ी के पास, गाड़ी में वजह भाई ध्यान में बैठा हुआ था परमात्मा। पुलिस वालों ने वो प्रॉपर्टी उठाई, में मालूम हुआ था और हकीकत वो पकड़ दिया। कोई कर्म रहा है क्या ले जाकर राजा के दरबार में पेश किया, मार दे भाया मंत्री ने। राजा तो इससे ये मार पकड़ा गया है। बड़े अकड़ वाले बैठे हैं ना, इसको देखो बड़े बुद्धिमान बैठे हैं, बहुत बहुत बुद्धिमान बैठे हैं। मानवीय भाव से भविष्य चोरी की है, ने कहा मैं क्या जाने चोरी क्या होती है, मैंने कोई बड़ी सोच नहीं की है। ये तो पहले परमात्मा का भजन आम जिसरी ये भी रहा है, कोई कदर आ रहा है 40 मारने की सजा राजा ने सुना दी। शाबत मानने वाली पे लहरा है, कपड़े बर्बादी अति तो वजीर नवीन और चाबू को पड़ गए बेचारे ने सोचते रहा है कि मेरा कोई दुष्कर्म होगा। अच्छी बात है प्रभु, इसी जन्म में कटवा रहे हो, दूसरा जन्म लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। किसी दुनिया ने हो बेटावा दिखाने को तुम सहल ना हो, तुम बात ना हो, तुम उन्हें महल बदल दिए।
किस मार्ग पे है हम दो नंबर में रहेंगे। हरि परमात्मा के नाम का जो वर्णन करेगा उसका सच्चा नाम तो होना ही होना, उसे ब्रह्मांड में कोई नहीं बचा सकता, कोई साधन नहीं बचा सकता। नाम को बदनाम करना था प्रभु ने कटवादो तो पुत्रम पापड़ा हुआ शाबत धारे के बाद होकर मार जो भक्ति को भगत तो भव्या दिया जा कोशी की हरिन में पलटा बाहर जाते आज में दुए धरता है Walaupun patah terberat atau besar tapi rija. Raja se प्राप्त राजा को प्राप्त दिया संगठन हुए पैदा रास्ता आदमी दुनिया राजा तो हुए इतिहास तो खाली जिया इतिहास कभी ने करा हुआ राजा पर पेड़ हुए गए संयोग के बात राजा की मृत्यु हो गई सब दिन धोखा गया राजा वस्ती चंद्र की माता ने अपने बेटे को बुलाया पास बैठाया कहा जाता संसार में कहीं से जो सत्य का तात्व मिलता है तो कर मिल और नहीं मिलता है तो क्या गोरखनाथ के करों में चढ़ता बेटा गोपीनाथ ने कहा माँ तुम पागल हो गई हो ये दावर करता राजा सूर्य चस्तर आनिया है मेरी सो वो ये बाजार घर में ही है फिर दूसरा भाई भी लेंगे और मैं बंदेर बन जाऊं यहाँ जो आता है प्रोग्राम मांगने भी आता है रुपये भी यहाँ चुन जाता है तेरा मांग जाता है बड़ी तो मेरा होगा वो किचन की माने कहा मैं देखती हूँ योग सत्य के साथ वो किचन की माता उसी और एक चीज दाल तक दबाया और पूरी दाल सब तक और वो किचन में बनवाया जब बनवाया जब तब माता ने कहा वो करने की माता इस पत्नी को ले जा और हकीम जारी नहीं बैठा हुआ उसने स्वराज दिया है साफ समझा देगा स्वराज दिया है उन्हें सरदार भाई ये रुपया पैसा लेकर किसी आत्मा को तो भी प्राप्ति कर रहा है किसको वो ठीक कर रही कौन सी कोने में परमात्मा रहता है कौन सी दुनिया में रहता है अपने पुतला में तेरा मैंने जो प्रभु की दाल से पुतला बनाया है इसे ले जाता इसने समाधि में है पति आप एकदम से उसे धनी अपने पैर मिट्टी से बाहर से वो थोड़ा बड़ा हो जाएगा सबसे छुपी और दूसरी साइड में मार आपका बता रही है वो पिक्चर लोग क्या पता वो थोड़ा ले जाता है अपना जहाँ समाधि में वही पैर दबा दिए जिससे बड़ा रहे और वो पीछे साइड में हो जाएगी जो समाधि टूटी वो समाधि टूटी बधेर निजा पुतला पड़ी
जैसे ना पकड़ते अग्नि निकली और पतरा जल के रहा हो गया। क्या हम तो बेवकूफ समझ रहे हैं आप लोग? जमीन जा मांग परिवार तो आपकी चीज हमारा मतलब नहीं है। तो रहना देने मांगे कहा क्या जब 15 वर्ष पहले तो जब की नौकरी बेवकूफ समझ रहे हैं आप लोग? हम इंसानियत से रहते हैं, इंसानियत से बात करते हैं और ज्यादा गड़बड़ करोगे तो इसमें तेरी याद बता दिया। हम किसी को कोशिश करना नहीं चाहते हैं। हमारे पास हम तो बर्दाश्त नहीं हुई। हमें बात की इतनी प्रवास पर भी हमारे पास जाने की जरूरत नहीं। हमें तो दौलत की आवश्यकता नहीं। संख्यन कामी का हमारा मतलब नहीं है, हमारा किसी से संबंध नहीं। बहुत भय नहीं आ सकता, बहुत जल्दी है। इतना बैठे 5-10 तक तो बैठे हमेशा में लगवाए कहीं दाड़ नहीं रहा। ICU में एडमिट होगा मर जाएगा, डरा देगा साहब। हमारी पूरी डर आता है तब तक नहीं बार कहा है बीमारियां हमको हर समय लगी जाती है। अब बताओ हम कैसे मिलते रहो? तो जो समाधि पीती और थोड़ा जो था इतना राजा सा बैठा इसकी वार्ता कुछ नहीं, अपने बिल्कुल को विनाश कराने से बचा। ये पड़ी जला वो अपनी तंदार के देख भी तो जाता है। तो हकीम ने कहा कि तेरी माता ने मुझे बच्चा दिया, परिवार को बच्चा दिया, मैंने शराब दिया। पता है कि स्वयं किस तरह से दुनिया में चल रहा था। मेरे बेटा मरे, बेटी मरे, पति मरे, पत्नी मरे, नंदा हो नंदा बेकारी पीला में बदलता बदले कदम पीछना थोड़े काश नहीं मानो मत मानो हम मनवा दे दो दिए। ये प्रोग्राम देने पड़ा ईपी को हमारे वो तैयारी नहीं संसार और आए हमारे लिए बच्चा भी फिर आस्ता आस्ता माता के चरणों में लेटा। माँ ने कहा हरि ने बचा चढ़ा कर्म पीछा नहीं छोड़ता है। क्या कहा माता ने? तेरा पिता तेरे पिता तेरी जवान थे और मैं जवानी ने विधवा हो गई। बहुत सुंदर रोजाना चंदन का उल्टकर कराते थे, कच्चे दूध से स्नान करते थे, तेल फोड़े की छिड़के जाते थे। नौजवान बाराए सेवा करते मर गई, नहीं विधवा हो रही कि मेरी 1000 बेटियों का क्या होगा? 16 लाख रानियों का क्या होगा? वो भी चंदन की माता ने बताया जिसने जैसा किया है उससे भोगना ही पड़ेगा। तेरा कोई कर्म है मेरे द्वारा तो दावी थी पटी और ये राजा बासुर घर का राजा भरतरी का भाई है। राजा भरतरी है
कश्मीर से देखिए तंगत तुम्हारी पर आज क्या डिक्लेयर भैया रानियों को छोड़ा राज बुढ़ारे पे छोड़ा राज सिमारी पे छोड़ा राज है तो छोड़ा है ना बेटे कर देते सर वो इधर ही है गोर पे रास्ते चलो आप बहुत मोटा यार लगभग तुम ऊपर फट अरे जब तक तभी बनी थी पीछे दे जाई बुझा गया जीवन हमारे कैसे गया हम नहीं ध्यान बताते कैसे वो बात तो तुम्हें सुख तो हम जानते थी दादा तो क्या होता था भाई लोग शायद से ऊपर नहीं चल रहा है इतनी भी समझ में नहीं आता कौन बता दे जमाने में हमने नहीं से रुपया पैसा दिया हो वक्त पदा दिया हो सोना चांदी कोठी दिया हो बंगला दिया हो जमीन जायदाद खरीदी हो पुरानी जमीन जायदाद तेरी उसी के लिए जन्म शरीर की जन्मभूमि पे कितने लाख रुपया मिला गवर्नमेंट के पेंशन से वो सब लगा दिया जीवन यापन के लिए खेती कराते पेंशन है समझ लेना चाहिए किसको बदलना भी कर तुम्हारा सत्यानाश भी हो जाएगा बनाने